मिस अंजलि, आप कहां पर है? आपका फोन बहुत देर से बज रहा है। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। प्लीज आप उनसे बात कर लीजिए। आपका फोन बहुत देर से बज रहा है अंजलि जी, आप कहां पर हैं? किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। कृपया आप जल्द से जल्द बात कर लीजिए, वरना फोन कट जाएगा। मिस अंजलि जी, प्लीज पिक अप द कॉल। पिक अप द कॉल।